हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त आपका मेजबान डॉक्टर अकबर हुसैन साहिल। खांसी जाने का नाम नहीं दे रही तो हम उसे दूर करेंगे देसी उपाय से, देसी नुस्खे से, जो हमारी दादी और नानी हमें बताया करती थी। हम क्या करेंगे, 4 लौंगे लेंगे फूल वाली, 2 हरी इलायची लेंगे। इसे क्या करेंगे, जलाकर कोयला कर लेंगे और जब ये ठंडे हो जाए तो इस कटोरी के अंदर डालने के बाद इसे चम्मच से मैश करेंगे। इस चम्मच से इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। जब इसका पाउडर बन जाए तो इसमें क्या करेंगे, इस पाउडर में 4 बूंद अदरक का रस डालेंगे और 4 बूंद डालेंगे शहद की। इसे आपस में मिलाएंगे और मिलाने के बाद फौरन इस्तेमाल करेंगे, इसे बनाकर नहीं रखेंगे। इसे आप डेली इस्तेमाल करेंगे तो डेली ही इसे मिलाएंगे, हाथ के हाथ बनाएंगे और इस्तेमाल करेंगे और खांसी से निजात पाएंगे।